हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका रूबीज किचन में। और आज मैं शेयर करने जा रही हूँ सर्दियों के लिए बिना काजू मावा बादाम के ही बहुत ही ज़्यादा हेल्दी रेसिपी, जिससे 3 से 4 इंग्रेडिएंट्स में बनाकर रेडी किया है। तो लगभग सभी के घरों में ये मिल जाते हैं। तो सर्दी में इसे बनाकर खा सकते हैं, जिससे सर्दी खांसी जुकाम कोसों दूर रहेंगे। तो रेसिपी स्टार्ट करते हैं बनाना। तो पैन में मैंने आधा कप मूंगफली लिया है और ये कच्ची मूंगफली है, तो हमें इसे भून लेना है बिना तेल घी के ही। और ये जैसे जैसे भूनेंगे तो इसका कलर भी चेंज होगा और इसमें क्रैक्स के भी हल्के हल्के निशान आने लगेंगे। तो 3 से 4 मिनट में आराम से भून जाता है। और अगर आपके पास पहले से ही भुनी हुई मूंगफली है तो आप उसी का यूज करें इस रेसिपी में। यहाँ पर मूंगफली का कलर चेंज हो चुका है हल्का और इसमें क्रैक्स भी दिख रहे हैं, तो बस मूंगफली हमारी भून चुकी है। तो अब रेसिपी का दूसरा इंग्रेडिएंट्स भुना हुआ चना लिया मैंने आधा कप। तो चने को भी हल्का सा गर्म कर लेंगे। तो यहाँ पर छिलके वाली और बिना छिलके वाली दोनों ही चने यूज किए जा सकते हैं। तो इसे 1 से 1.5 मिनट मूंगफली के साथ ही भून लेंगे, जिससे ये और ज़्यादा क्रिस्पी हो जाए। चना और मूंगफली दोनों ही बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है सर्दियों में बॉडी के लिए। तो हमें किसी न किसी रूप में इसे थोड़ा बहुत खाते रहना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने मूंगफली को और चने को साथ में मिलाकर 1.5 मिनट अच्छे से भून लिया है और ये पहले से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हो चुके हैं। तो अब इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने मूंगफली और चने की क्वांटिटी आधा आधा कप ली है। तो आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे तो क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। मूंगफली और चने को ठंडा होने के लिए प्लेट में रख देंगे साइड में। और इसी पैन में मैंने एक सूखा नारियल को कद्दूकस करके लिया है। इसका फ्लेवर भी बहुत ही अच्छा आएगा। सूखे नारियल को भी हमें बिना तेल घी के ही भून लेना है। सूखे नारियल अभी आसानी से मिल रहे हैं सीजन में, तो आप ले सकते हैं सूखा नारियल और उसे कद्दूकस कर ले ग्रेटर से। तो यहाँ पर मैंने भून लिया और आप देख सकते हैं कलर इसका चेंज हो चुका है। तो बस फ्लेम को ऑफ कर दिया है मैंने यहाँ पर और इसे चलाते रहेंगे ताकि नीचे से ये जले नहीं। भूनने के बाद आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया है और बहुत ही ज़्यादा ये क्रिस्प हो गया है। तो अब इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसे भी ठंडा कर लेंगे। और यहाँ पर 2 चम्मच पैन में घी लिया है, घी को गर्म होने देंगे और 2 चम्मच ही गोंद का यहाँ पर मैंने यूज किया है। तो पैन मेरा बड़ा है तो इसीलिए मैंने गोंद को एक ही बार में डालकर सारा फ्राई कर लिया है। कढ़ाई में अगर आप फ्राई कर रहे हैं तो थोड़ा थोड़ा डालकर ही फ्राई करें। तो यहाँ पर सभी गोंद को डालकर एक साथ फ्राई कर लेंगे। सर्दियों का सीजन चल रहा है तो इजीली ये किसी भी ग्रोसरी शॉप पे मिल जाएगा। तो ये सर्दियों में ही खाया जाता है। ये बबूल वाला गोंद है और एक गोंद कतीरा आता है जो कि गर्मियों में खाया जाता है। तो यहाँ पर हमें सर्दियों में खाई जाने वाली बबूल का गोंद का ही यूज करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो बस लो फ्लेम पे इसे और कुछ सेकंड के लिए चलाते रहेंगे ताकि हमारा गोंद अंदर से कच्चा नहीं रहे। तो घी 2 चम्मच और 2 ही चम्मच मैंने यहाँ पर गोंद का यूज किया है। क्वांटिटी आप कम या ज़्यादा यहाँ पर कर सकते हैं। तो अब फ्लेम को ऑफ कर दिया है मैंने। तो इसे भी अब निकाल लेंगे एक प्लेट में और ठंडा होने देंगे सभी को। तो सभी चीज़ें हमारी ठंडी हो चुकी है। तो अब इन्हें हमें पीस लेना है। तो मिक्सी की जार में मैंने नारियल को भी पीस लिया है और मूंगफली भुने हुए जो हमारी रखी हुई थी और चने उसे भी पीस लेंगे बारीक। तो नारियल को आप चाहे तो यहाँ पर बिना पीसे भी यूज कर सकते हैं। एक ही प्लेट में सभी को रख देंगे और अच्छे से इन्हें मिला लेंगे, जिससे आपस में ये कंबाइंड हो जाए। सर्दियों में अगर आप सोच रहे हैं कि कम घी में और कम इंग्रेडिएंट्स और कम ड्राई फ्रूट्स में क्या बनाया जाए, तो इस रेसिपी को आप बनाकर ट्राई कर सकते हैं। इसमें हमने ना तो ड्राई फ्रूट्स ही ज़्यादा यूज किया है और ना ही घी। दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद मेरे पास थोड़ा सा बचा हुआ था सूखा नारियल, तो उसमें से मैंने 2 चम्मच ले लिया है। इसका फ्लेवर यानी कि जो इसका लच्छा है ना, वो रेसिपी में इसका टेस्ट अच्छा आएगा। और गोंद को यहाँ पर मैंने ग्लास की मदद से इस तरीके से तोड़ लिया है। आप चाहें तो पोटैटो मैशर से भी इसे तोड़ सकते हैं, ये आसानी से टूट जाता है। और अगर आपके यहाँ बड़े बुजुर्ग को खाने वाले तो इसे मिक्सी में पीस कर ही यूज करें। तो यहाँ पर अच्छे से ये टूट चुका है, आप देख सकते हैं। और इसका क्रंच जो है रेसिपी में बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा। जो हमने नारियल का पाउडर और भुने हुए चने का पाउडर रेडी किया था ना, उसे भी हम इसी पैन में मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने पैन में ही मिक्स कर लिया, आप चाहे तो परात में ले सकते हैं। तो तीनों ही चीज़ें हमारी आपस में अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। तो अब ये हमारा रेडी हो चुका है मिक्सचर।
तो एक तैयारी और कर लेते हैं। यहाँ पर थाली में आधा छोटी चम्मच घी लेंगे और इस तरीके से ग्रीस कर लें पूरी थाली को, जिससे रेसिपी जब हम बनाकर रेडी करें ना तो ये आसानी से बाहर आ सके। तो इसे साइड में रख देते हैं और अब चलते हैं गैस की तरफ। तो 1 चम्मच घी लिया है मैंने पैन में और यहाँ पर 400 ग्राम गुड़। तो गुड़ को छोटे छोटे पीसेज में मैंने तोड़ के लिया है, जिससे ये आसानी से जल्दी घुल जाए। फ्लेम को लो रखेंगे, लो फ्लेम पे ही इसे अच्छे से घुलने देंगे। तो यहाँ पर ये सॉफ्ट वाला गुड़ है जो अभी सीजन में ताजे मिल रहे हैं। तो यहाँ पर आपको गुड़ के 2 कलर दिख रहे होंगे। तो यहाँ पर मेरे पास थोड़े थोड़े ही दोनों ही थे, तो दोनों को मिक्स करके लिया है। तो गुड़ को हमें इसी तरीके से हल्का हल्का मिक्स करते रहना बीच बीच में, जिससे ये आसानी से घुल जाए। और आप देख सकते हैं यहाँ पर गुड़ घुलना स्टार्ट हो चुका है। मुश्किल से 1.5 से 2 मिनट लगता है, ये आसानी से घुल जाता है फ्रेंड। इसे हमें इसी तरीके से चलाते रहना है और आप देख सकते हैं। तो बस अब यहाँ पर हमें छलनी या स्पैचुला से इसे इस तरीके से दबाते रहना है, ताकि अब इसमें बड़े चंक्स नहीं रहें। तो जब इस तरीके से यानी कि इस स्टेज में हमारा गुड़ आ जाए ना, तो फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे और लो ही फ्लेम पे इसे हमें चलाते रहना है। तो इससे हमें ज़्यादा पकाना नहीं है, वरना फिर हमारी रेसिपी बहुत ही ज़्यादा हार्ड हो जाएगी। जब एक बार इस तरीके से गुड़ इवन अच्छे से घुल जाए, तो इसमें हम सौंठ पाउडर, काली मिर्च, तो सौंठ पाउडर 1 छोटी चम्मच, काली मिर्च मैंने 1 चुटकी लिया है, या 8 से 10 कूट कर लें और यहाँ पर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो सर्दियों में सौंठ पाउडर और काली मिर्च दोनों ही आंखों के लिए, और सौंठ पाउडर घुटने में जिनको दर्द है उनके लिए, या और भी बहुत सारी कई बीमारियों में ये फ़ायदे करते हैं, खांसी जुकाम को दूर रखता है फ्रेंड। तो अच्छे से मिक्स कर लिया है और यहाँ पर फ्लेम को मैंने ऑफ कर दिया है। और जो हमने गोंद, नारियल और भुने चने मूंगफली का पाउडर रेडी किया था ना, उसे हमें यहाँ पर डाल देना है और इसे कुछ देर चलाते रहना है, जिससे अच्छे से ये गरम में मिक्स हो जाए। और वापस से मैंने यहाँ पर फ्लेम को ऑन कर दिया है। जब फ्लेम ऑन करे तो फ्लेम को यहाँ पर लो रखें, और फ्लेम जब भी ऑन करे जब आपको लगे ये हार्ड हो रहा है, तो यहाँ पर फ्लेम को वापस से मैंने ऑफ कर दिया। बस अब पैन हमारा अच्छे से गर्म है, तो इसे इसी तरीके से चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेना है। इस रेसिपी में हमें गुड़ को पकाना नहीं है, बस हल्का सा इसे घुलने देना है। बाकी की सारी रेसिपी में हम गुड़ को अच्छे से पकाते हैं, लेकिन इसमें हमें बस घुलने देना है। तो सभी चीज़ें अब आपस में अच्छे से मिक्स हो गई हैं, यानी कि अच्छे से कंबाइंड हो चुकी हैं। तो बस अब इसे हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, अब इसे हम सेट करेंगे। तो फ्रेंड्स अब आप समझ गए होंगे कि यहाँ पर मैं गुड़ पाक बना रही हूँ। तो ये फ्रेंड्स सर्दियों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। तो यहाँ पर थाली में जिसमें हमने घी ग्रीस किया था ना, उसी में मिक्सचर को डालकर, और यहाँ पर दूध की जो डोली का ढक्कन आता है उसी को मैंने यहाँ पर घी से ग्रीस कर लिया है। और इस तरीके से हाथों को हल्का हल्का दबाते हुए इसे चारों तरफ फैला लेंगे थाली में। तो आप अगर इस तरीके का ढक्कन नहीं है तो कटोरी भी ले सकते हैं। यहाँ पर कटोरी को ग्रीस कर ले घी से, उसके बाद इसी तरीके से घुमाते हुए 2 मिनट अच्छे से फैला लें। तो फ्रेंड्स सर्दियों के लिए बहुत ही स्पेशल रेसिपी बनकर हमारी रेडी हो चुकी है। तो गुड़ पाक को अक्सर हम सर्दियों में खाते हैं और ये बाज़ार में बहुत ही ज़्यादा महंगी मिलती है। तो आप इसे घर के ही सामानों के साथ कम खर्चे में घर पर ही बनाएं और इससे बच्चे बड़े किसी को भी देंगे। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है फ्रेंड्स। ऊपर से इसे मैंने बारीक कटे हुए पिस्ता, बादाम और खरबूजे के बीज से सजा लिया है। आप चाहे अपनी पसंद की किसी भी ड्राई फ्रूट से सजाएं। तो यहाँ पर इसे अच्छे से सेट करने के बाद तुरंत इसे हल्का सा कट लगा लेंगे, कट का निशान, जिससे हमें बाद में काटने में आसानी होगी। तो मैंने एक ही तरफ से कट का निशान लगाया है फ्रेंड। तो 10 से 15 मिनट में ये आसानी से सेट हो जाता है। तो आप देख सकते हैं ये अभी ही सेट हो चुका है। तो इसे हम एक तरफ से कट लगाकर 10 मिनट के लिए रहने देंगे। उसके बाद हम दूसरी तरफ से कट लगाएंगे और आपको कट करने से ही अंदाज़ा लग गया हो कितनी ज़्यादा ये सॉफ्ट बनी है। तो ये ठंडी होने के बाद भी फ्रेंड्स हार्ड नहीं बनती है। तो मैंने 10 मिनट के लिए रख दिया था। 10 मिनट के बाद दूसरे साइड भी हम कट कर लेंगे। तो इसे मैंने डायमंड शेप दिया है। गुड़ पाक की पीसेज को मैंने छोटे ही रखे हैं और इसका जो बेस है मतलब कि मोटाई, उसे भी मैंने पतला ही रखा है। तो यहाँ पर इसे देने में भी हमें आसानी होगी। तो बस एक पीस सर्दियों में आप सुबह या शाम किसी भी टाइम दूध के साथ खा लें तो खांसी जुकाम कोसों दूर रहेगा फ्रेंड। जल्दी जल्दी खांसी नहीं होगी। अगर जिनको खांसी जुकाम की प्रॉब्लम होगी तो यहाँ पर आप पीसेस देख सकते हैं। तो इसे आप चाहें तो अपने चॉइस के अकॉर्डिंग थोड़ा सा बड़ा और इसे मोटा भी रख सकते हैं, लेकिन इतना
एक पर्सन के लिए सफिशिएंट है, मतलब कि पीस। और आपको तोड़ने से भी अंदाज़ा लग जाएगा कितना ज़्यादा ये सॉफ्ट बना है फ्रेंड्स। और इसे आप एयर टाइट कंटेनर बॉक्स में रख कर 2 महीने तक ईज़िली खा सकते हैं, ये ख़राब भी नहीं होता है फ्रेंड्स। तो मेरी वीडियो और रेसिपी बनाने का तरीका आपको थोड़ा बहुत भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अपना कीमती समय हमारी वीडियो और चैनल को देने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।